तो फाइनली 15 दिनों के बाद आज हमारे मुर्गी फार्म में चूजे आ जाते हैं। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हमारा मुर्गी फार्म बनाने का डे 16 होता है। आज हमारा मुर्गी फार्म का सारा काम कंप्लीट हो जाता है। सारा काम कंप्लीट होने के बाद हम अपने फार्म के अंदर भूसी डाल देते हैं। भूसी डालने के बाद हम अपने फार्म के अंदर पानी वाले स्टैंड लगा देते हैं। उसके बाद हम सभी स्टैंड पे पानी वाले डब्बे रख देते हैं। फिर हम चारों तरफ फार्म के पल्ली चढ़ा देते हैं ताकि फार्म के अंदर गर्मी बन सके। चूजों के लिए दाना डालने के लिए हम फार्म के अंदर न्यूज़पेपर बिछा देते हैं। आज हमारे मुर्गी फार्म में चूजे आने वाले होते हैं, तो उनके लिए हम पहले से गुड़ और सोडे का शरबत बनाने लगते हैं। शरबत बनने के बाद हम फार्म में ला के बारी बारी से एक एक डब्बे में शरबत डाल देते हैं। पहले दिन ही हमारे इतने चूजे कैसे मर गए, ये जानना है तो फॉलो करो।